Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज मैं अपनी ह्योसंग बाइक चला रहा हूँ और मैं BRS शोएब के साथ तुराहल्ली फॉरेस्ट जा रहा हूँ। अभी आज संडे सुबह के 6:30 बजे हम लोग निकले हैं। कनकपुरा मेन रोड से हम लोग जा रहे हैं। मौसम तो साफ़ है, अच्छा है, ठंडा है। देखते हैं आगे क्या होगा। अभी थोड़ी देर में आप सभी को BRS शोएब से मिलाऊंगा। BRS शोएब से बातचीत होगी, फिर देखते हैं कैसे जाएगा BRS शोएब के साथ आज का दिन। ये राइड BRS शोएब ने ही ऑर्गेनाइज़ किया है, उन्होंने मुझे बुलाया इस राइड पे। तो सामने जो बंदा अभी निकला है वो BRS शोएब है। चलिए थोड़ा करीब से दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये रहे BRS शोएब, अपनी चंपा गली के साथ दोस्तों के साथ निकल पड़े हैं तुराहल्ली फॉरेस्ट पे आज का दिन एंजॉय करने के लिए। तो तुराहल्ली फॉरेस्ट हम लोग एंटर कर चुके हैं। पूरा फॉरेस्ट एरिया है। यहाँ पार्क करना है क्या? नहीं, आगे लेके नहीं जा सकते हैं। आगे है मतलब सन्नाटा एरिया है थोड़ा। यहाँ पे थोड़ा सेफ है। सामने बड़ा BRS शोएब मेरी बाइक ट्राई करेंगे। तो कैसी है शोएब? बहुत ज़्यादा ही मस्त। सच बोले ना, निंदा से ज़्यादा मज़ा आया। सो हम लोग तुराहल्ली फॉरेस्ट पहुंच चुके हैं। ये देखिए इसका व्यू। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि सिटी के अंदर भी ऐसा व्यू मिलेगा। चलिए, नंदी हिल से तो बेटर है क्योंकि क्राउडेड नहीं है। बहुत सारे लोग यहाँ पर ट्रैकिंग करने आते हैं। ऑफ रोडिंग भी कर सकते हैं। 2 किलोमीटर का रूट है जहाँ पर आप ऑफ रोडिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पर 360 व्यू दिखाता हूँ मैं आपको इसका।
तो फाइनली शोएब की चंपाकली मेरे हाथ में आ गई। आज चंपाकली का देखते हैं क्या करेंगे। ठीक है यार, पावर है बाइक में, मस्त है। इनिशियल पिकअप तो ज़बरदस्त लेती है ये। थोड़ा मेरे बाइक पे अगर कंपेयर करेंगे ना, थर्ड गियर के बाद थोड़ा सा स्पीड कम हो जाता है, बट स्टार्टिंग फर्स्ट एंड सेकेंड गियर में जो पावर लेती है बाइक ज़बरदस्त है। ओके, चंपाकली ज़बरदस्त है, ज़बरदस्त है। मजा है, कलर भी बहुत प्यारा है, गाड़ी भी मस्त है और जो चलती है चुपके चुपके 125 पकड़ लेती है यार। रेडी गो। खींचती ज़बरदस्त तुम्हारी। बंदे की गाड़ी में पावर है बॉस। बहुत मस्ती की हम लोगों ने उस फॉरेस्ट में, पेड़ भी चढ़े, थोड़े पत्थर थे उससे भी चढ़े, बहुत सारे पिक्चर्स हमने लिए हैं, फ़ोटो शूट किया। एकदम मस्त था ट्रिप ये, मज़ा आ गया। आज का दिन ज़बरदस्त था। ये लोग कुछ 20 साल के आसपास के हैं, पूरा एनर्जी है इन लोगों में, पूरे जोश के साथ मज़े कर रहे थे और मैं भी उसी जोश के साथ इन लोगों के साथ मज़े कर रहा था। बहुत अच्छा लगा आज का दिन इन लोगों के साथ जाके। और BRS शोएब को थैंक यू बोलना चाहता हूँ ये ट्रिप ऑर्गेनाइज करने के लिए। BRS शोएब थैंक यू। हम लोग फिर मिलेंगे और बार बार मिलेंगे, बार बार वीडियो बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो करना ही है बॉस। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ख्याल रखिए। Call me Godzilla, I'm a god.